शंकरे हर नमो पार्वती पदे हर हर महादेव शंभो। नर्मदा मैया की जय। माँ नर्मदा का दृश्य आज दिनांक 11 अगस्त 2026 को बहुत बढ़िया जल स्तर माँ नर्मदा का आप देख रहे हैं। नर्मदापुरम बुधनी ब्रिज। हर हर नर्मदे। पाएगा क्या? जय हो माँ नर्मदा। इंटक वेल के लेवल तक पानी पहुँच गया है।